हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल क्रिएटिव पूर्णिमा में। आज मैं बताने जा रही हूँ सर्दी खांसी जुकाम के लिए घरेलू नुस्खे। मौसम परिवर्तन के साथ ही साथ मौसमी सर्दी बुखार खांसी चाहे बड़े हो चाहे बच्चे सबको होती ही है। यदि पहले ही दिन हाथ पैर में दर्द, गले में खराश, बुखार, सर्दी टाइप का लगे तो आप तुरंत ही इसे आजमाएं। एक दिन में ही यह ठीक हो जाता है, नहीं तो 3 दिन तक इसे खाएं। 5-6 दिन भी इसे खा सकते हैं। इसका शरीर को कोई नुकसान नहीं करता है, फ़ायदा ही करता है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। इसको सुबह खाली पेट खाने से 1 घंटा पूर्व खा लें और सोने के पहले 2 बार इसे ज़रूर खाना है। यदि आप घर में रहते हैं तो सुबह और रात सोने से पहले बीच में जब आपको अपनी सुविधा अनुसार 2 टाइम और ले लेंगे। जल्दी आराम मिलेगा। चाहे सर्दी हो चाहे जुकाम, इसे एक बार ज़रूर आजमाइए। खासकर बच्चों को तो एलोपैथी दवाई का आदत ना डालें, क्योंकि आजकल एलोपैथी में बिना एंटीबायोटिक के बुखार ठीक ही नहीं होता है। एंटीबायोटिक हमारे शरीर के लिए बहुत ही नुकसानदायक होता है। आयुर्वेद में तुलसी एंटीबायोटिक का काम करती है और अदरक और लौंग में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। आइए हम शुरू करते हैं। इसके लिए चाहिए ये तुलसी के पत्ते हैं। तुलसी के पत्ते को 6 पत्ते हम इसमें से तोड़ लेंगे। 6-7 पत्ते देखिए, इसको अच्छे से पानी में धो लिए हैं। और 6-7 ये काली मिर्च है और 4 लौंग है और अदरक का ये टुकड़ा है। सबसे पहले हम लौंग को 6-7 काली मिर्च है, 4 लौंग है और तुलसी के पत्ते हैं। तुलसी के पत्ते को थोड़ा सा और अदरक को हम कीस लेते हैं इसमें। हाँ, अदरक को हम कीस लेते हैं ताकि ये अच्छे से। अब इसको कूट लेते हैं। देखिए, हम इसको अदरक, लौंग, तुलसी पत्ता, काली मिर्च को अच्छे से चिकना कूट लिए हैं। अब इसको हम कटोरी में निकाल लेते हैं। अब इसमें हम शहद डालते हैं। अब इसको अच्छे से घेट लेते हैं, मिला लेते हैं। देखिए, अच्छी तरह से मिल चुका है। देखिए, बन चुका है। 2 मिनट में तैयार हो चुका है। आशा करती हूँ इसे आप ज़रूर आजमाएंगे। इसे बनाने में टाइम भी नहीं लगता, सिर्फ 2 मिनट में ही इसे बनाकर खा सकते हैं। यदि आपको मेरा चैनल पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। थैंक यू।